2 है। सही कर दो, सही कर दो, सही कर दो। मैंने अब इसे कूद के अंदर डाल दिया है। और ये जो है आपके पास, मैं उनके लिए स्क्वायर वाली बना रही हूँ। मुझे पता है कि उन्हें हार्ड पसंद है, उनके लिए हार्ड बना देते हैं। बहुत इजी है गाइस, ये आप घर पे भी घर बैठे बना सकते हैं। और पिज्ज़ा बना के, पिज्ज़ा का पीस, उन्हें पिज्ज़ा पसंद है इसलिए पिज्ज़ा बनाओ, वरना तो उन्हें पसंद भी नहीं होता। क्या बोलूं गाइस, जब कार्प की तबीयत सही हो जाएगी फिर अब मैं कार्प के साथ वीडियो बनाऊंगा कुकिंग वाली। एक बार गाइस कार्प ने मेरे लिए खट्टे आलू बनाए थे और वो बहुत यम्मी थे। अगर कार्प आप लोगों के लिए भी बना देगा ना, आप लोग तो उसके पीछे पागल हो जाएंगे कि और दे दो, और दे दो। गाइस थोड़ी देर रुक जाए ना, मैं इसे फ्रिज में रख के आऊँगा। गाइस मैं फ्राइडे ने फिर दिन बॉब की बॉडी बना देता हूँ। जैसे कि आपको पता होगा बॉब कितनी देर लगने वाली है पता नहीं। हाँ ये गाइस